दृश्य एक। सुबह की परेशानी। खिड़की से धूप आ रही है। अलार्म जोर से बज रहा है। अलार्म घड़ी। बीप बीप बीप। रिको नींद में। 5 मिनट और रिको तकिए से घड़ी को मार देता है। शांति हो जाती है। रिको मुस्कुराते हुए। सबसे बढ़िया आविष्कार। अचानक अलार्म घड़ी में आंखें और पैर निकल आते हैं। अलार्म घड़ी। अरे, इस हफ्ते 5वीं बार मार रहे हो। दृश्य 2। भागने की शुरुआत। रिको एक आंख खोलता है। रिको, रुको, तुम बोल सकती हो। अलार्म घड़ी। और भाग भी सकती हूं। घड़ी मेज से कूदकर कमरे से बाहर भाग जाती है। रिको हैरान। मेरी अलार्म घड़ी भाग गई। दृश्य 3। मजेदार पीछा। घर में मजेदार दौड़ भाग। घड़ी सोफे के नीचे फिसल जाती है। रसोई में उछल कूद। रिको केले के छिलके पर फिसल जाता है। अलार्म घड़ी। तुम मेरी कभी नहीं सुनते। मैं तुम्हें स्कूल के लिए उठाती हूं। रिको, स्कूल बहुत डरावना है। दृश्य 4। समझौता। घड़ी रुक जाती है। अलार्म घड़ी। मैं वापस आ जाऊंगी अगर तुम समय पर उठने का वादा करो। रिको सोचते हुए, ठीक है, वादा। दोनों हाथ मिलाते हैं। दृश्य 5। अगली सुबह। अलार्म बजता है। अलार्म घड़ी। बीप बीप। रिको तुरंत उठकर। मैं उठ गया। घड़ी गर्व से मुस्कुराती है। अंतिम दृश्य कथावाचक। और उस दिन के बाद रिको ने सीख लिया, अपनी अलार्म घड़ी से कभी पंगा नहीं लेना चाहिए। घड़ी कैमरे की तरफ आंख मारती है। समाप्त।